अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद सईद और आप देख रहे हैं इज़हान इजी इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ आपके साथ फिर हाज़िर हूं। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी एलसीडी के इस मसले को किस तरह हल कर सकते हैं। देखिए, एलसीडी का डिस्प्ले आता है और गायब हो जाता है। अगर गौर से देखें तो बिल्कुल डिस्प्ले नज़र नहीं आता। ये देखें, बिल्कुल नज़र नहीं आता डिस्प्ले। चलें इसे एक बार फिर बंद कर आपको दोबारा चेक करवाता हूँ मैं। ये देखें, मैंने इसे बंद किया, दोबारा रिमोट से ऑन करता हूँ तो इसका डिस्प्ले आएगा और फ़ौरन गायब हो जाएगा। ये देखें, बिल्कुल गायब हो गया, कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। अब इस मसले को किस तरह हल करें, आप पहले गौर से देखें तो इसके पीछे थोड़ी थोड़ी तस्वीर ज़रूर होगी। चलें अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इस मसले को हम किस तरह हल कर सकते हैं। मैं स्विच निकाल लेता हूँ और एलसीडी को सीधा रख देता हूँ। चलिए हम इसका कवर उतार लेते हैं। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि डिस्प्ले आ गया। डिस्प्ले आने के बाद अभी डिस्प्ले गायब हो जाता है। ये देखें, बिल्कुल गायब हो जाए। इसे चेक करने के लिए एक मैंने लाइट बनाई हुई है जो मैंने, ये देखें, मैंने इसको लाइट बनाई हुई है इसको चेक करने के लिए। आप भी इसे बना सकते हैं। अगर आप इसे बनाना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से देखकर इसे बना सकते हैं। चलिए इसे चेक करवाता हूं मैं आपको। ये देखें, यहाँ पर, ये देखें, यहाँ पर डिस्प्ले बिल्कुल आ रहा है। लाइट, ये देखें, अगर हम लाइट दें तो डिस्प्ले नज़र आता है, लेकिन पीछे से रोशनी ना होने की वजह से हमें तस्वीर नज़र नहीं आती। चलिए देखते हैं इसमें क्या मसला है। मैं इसके रॉड्स के ग्रिप निकाल लेता हूँ। अब इसमें दो प्रॉब्लम है। या तो इसके ये वाले यहाँ पर रॉड होते हैं, एक यहाँ पर रॉड होता है, एक ऊपर की जानिब रॉड होता है, वो ख़राब है, या फिर इसका ये वाला ब्लास्टर सर्किट ख़राब है। अब हम इसे चेक करने का आसान सा तरीका बताऊंगा आपको। आपके पास दो रॉड होने चाहिए जो बिल्कुल कंफर्म होने चाहिए आपको कि मेरे रॉड बिल्कुल ठीक हैं। ख़राब रॉड बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करने आपने, इनको इस तरह से लगा देना है इसमें। ये देखें, मैं इसे इस तरह लगा रहा हूँ, आपने भी इसे इसी तरह लगाना है। इसको लगाने के बाद चलिए एलसीडी का स्विच लगाने के बाद मैं इसे रिमोट से ऑन करता हूँ। ये देखें, मैंने ऑन किया, इसने थोड़ा सा झटका दिया और बंद है। आप देख सकते हैं एलसीडी ऑन है, रॉड ने झटका दिया और बंद हो गया। मैं इसे दोबारा से ऑन करके दिखाता हूँ आपको। ये एलसीडी ऑन हुई, इसने झटका दिया और बंद हो गई। ये देखें, अब हमें कंफर्म हो गया कि हमारे इस सर्किट में मसला है, हमारे जो एलसीडी के रॉड हैं वो बिल्कुल ठीक है। चलिए अब देखते हैं कि इस मसले को किस तरह हम हल कर सकते हैं। चलिए मैं इसको, सर्किट को खोल लेता हूँ। इस तरह से आप इस सर्किट को खोल लें। सर्किट खोलने के बाद अगर आप देखें तो ये सर्किट यहाँ से बहुत ज़्यादा ब्लैक हुआ है। असल में इसके इस दूसरी तरफ चापर लगा हुआ है, चापर बहुत ज़्यादा गर्म हुआ तो उसकी वजह से यहाँ से ये ब्लैक हो गया। इसी वजह से ये ब्लास्टर हमारा जो एलसीडी के रॉड्स हैं उनको नहीं जला रहा, या जलाता है, जलाने के बाद उसे छोड़ देता है शॉर्ट होने की वजह से। चलिए इसका हल ये है कि मैं इसमें एक अलग से ब्लास्टर लगा देता हूँ। ये वाला मैं अगर आपको गौर से दिखाऊं, ये देखें, आप इसमें ये ब्लास्टर लगाएंगे। पहले मैं इसके कनेक्शन काट दूंगा। जो पहले वाला ब्लास्टर है इस जगह से इसका कनेक्शन मैं काट दूंगा। यहाँ से इसको सप्लाई मिल रही है जो मैं इसको ड्रॉप कर दूंगा ताकि ये भी सप्लाई ना ले। यहाँ से इसको ड्रॉप कर देते हैं। अब ये इस हमारे जो ब्लास्टर है, सर्किट है, इसमें वोल्टेज नहीं जाएंगे।
चले मैं इसको तारें पहले निकाल लेता हूँ और इससे अलग से तारें लगाकर इसको सप्लाई का तौर पर इस्तेमाल करूँगा। ये मैंने इसकी तारें निकाल ली। अब जस्ट मैं इसकी सप्लाई के लिए इसको इस्तेमाल करूँगा। सप्लाई के लिए मैं 2 तारें लूँगा इस तरह से। मैं तारों को शोल्ड कर लेता हूँ ताकि हमारा टांका अच्छी तरह से लग जाए। पहले मैं अर्थ लगा दूँगा। अर्थ लगाने के बाद मैं इसके वोल्टेज पहले आपको चेक करवा देता हूँ, फिर मैं दूसरी तार लगाऊँगा। आप भी पहले वोल्टेज सप्लाई के चेक कर लें ताकि कहीं से ज़्यादा वोल्टेज ना आ रहे हों और हमारा कार्ड ख़राब ना हो। चले मैंने इसका स्विच लगा दिया। स्विच लगाने के बाद मैं देखता हूँ कि ये जो पॉइंट थे यहाँ पर ऑन ऑफ, ब्लास्टर को ऑन ऑफ करने के लिए जो है वो पॉइंट थे। देखिए मैं आपको दोबारा चेक करवाऊँ। यहाँ पर हमारी सप्लाई है। देखें मेरा मीटर इस वक्त 14.93 वोल्ट शो करा रहा है, जो बिल्कुल ठीक है। 12 से 14 वोल्ट बिल्कुल ठीक होते हैं। इस पर हमारा कार्ड चल जाता है। ये देखें मैं इसको यहाँ पर शोल्ड कर देता हूँ। शोल्ड करने के बाद मैं इस सर्किट को सीधा रखूँगा। सीधा रखने के बाद जो फालतू तारें होंगी मैं वो काट लूँगा। ये देखें मैं इसको यहाँ से काट लेता हूँ। काटने के बाद मैं इसको शोल्ड करूँगा। आप भी इस तरह इसको शोल्ड कर लें। शोल्ड से हमारा टांका बहुत मज़बूत लगता है। चले मैं अब इस कार्ड को खोल लेता हूँ। कार्ड खोलने के बाद मैं इसकी बैक साइड पर ये जो सप्लाई के तारें लगाई हैं उनको यहाँ पर अटैच कर दूँगा। ये देखें मैंने अर्थ की तार लगाई पहले, फिर मैंने वोल्टेज की तार यहाँ पर लगा दी। ठीक है, अब हम इस सर्किट को वापस फिट कर देंगे क्योंकि इसमें कोई मसला भी नहीं है। इसको हम वापस फिट कर देंगे। इस तरह से अब आप देख सकते हैं कि मैंने सिर्फ़ ये तारें अलग कर दी और इस जगह से इसको वोल्टेज दे दिए। ये देखें अब ये तारें हमारी अलग हो गई। यहाँ पर हम इसे तारों को ब्लास्टर सर्किट के लिए इस्तेमाल करेंगे। ये देखें मैं एक नया ब्लास्टर सर्किट इसमें अटैच करके दिखाता हूँ। अगर गौर से आपको दिखाऊँ तो इस जगह मैं नेगेटिव लगाऊंगा, ये दरमियान में ऑन ऑफ और साइड पर इसके वोल्टेज लगाऊंगा। ये मैंने इसका नेगेटिव लगा दिया। ये दरमियान में मैं इसका ऑन ऑफ लगा रहा हूँ। इसके बाद मैं इसके वोल्टेज पॉइंट भी लगा दूंगा। ये सब लगाने के बाद चलिए अब इसको चेक करते हैं। वही मैं पहले वाले रॉड इसको लगा कर चेक करूँगा। ये देखें ये मैंने इस तरह से इसके रॉड लगा दिए। रॉड लगाने के बाद चलिए चलते हैं, इसका स्विच लगा कर चेक करते हैं कि हमारा मसला हल हुआ है या अभी भी नहीं हुआ। चलिए मैंने इसका स्विच लगा दिया। मैं रिमोट से इसे ऑन करता हूँ। देखें हमारे रॉड जल गए हैं। जो पहले झटका मारकर बंद हो जाते थे बिल्कुल भी बंद नहीं हो रहे और ये बिल्कुल ठीक काम कर रहे हैं। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल ठीक काम कर रहे हैं। चलिए अब हम इसमें LCD लगाकर चेक करते हैं। मैं इसको वापस फिट कर दूंगा। चले मैं इसे बाद में फ़िट करूंगा, पहले आपको इसको LCD लगाकर चेक कर दूं ताकि हमारी वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। इस तरह से इसके आप ग्रिप लगा लें
دوستو اگر آپ کو کوئی بھی بات سمجھ نہ آئے تو آپ کومنٹس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کو اس کا جواب ضرور دوں گا اور آپ کی پوری رہنمائی کروں گا۔ اس طرح سے گرپ لگانے کے بعد یہاں پر ہم اس کا گرپ لگا دیں گے اور میں LCD کو سیدھا رکھ لوں گا۔ چلیے اب اس کا سوئچ لگا کر چیک کرتے ہیں کہ آیا ہمارا مسئلہ حل ہوا ہے یا نہیں۔ میں نے اس کا سوئچ لگا دیا۔ سوئچ لگانے کے بعد یہ دیکھیں ہمارا ڈسپلے آیا، یہ دیکھیں بالکل ڈسپلے آ گیا، ابھی بھی ڈسپلے ہے۔ میں لیڈز لگا لیتا ہوں ریسیور کی، کیونکہ یہ پہلے میں نے نکال دی تھی کارڈ کو شولڈ کرتے وقت۔ یہ دیکھیں بالکل ٹھیک کام کر رہا ہے، کوئی مسئلہ نہیں آ رہا، کوئی تصویر نہیں جا رہی۔ جسٹ اتنے سے کام سے آپ اپنا مسئلہ حل کر سکتے ہیں۔ دوستو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیا کرو یار، کچھ نہیں ہوتا۔ دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔